हाय एवरीवन, वेलकम टू प्रो लाइफ। फ्रेंड्स, बात करेंगे रिश्वास सिरप के बारे में। जानेंगे ये क्या है, किस चीज़ में आप इसको इस्तेमाल करेंगे, कैसे वर्क करता है, क्या क्या साइड इफेक्ट होता है, पूरा डिटेल्स में जानेंगे इस वीडियो में। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। तो फ्रेंड्स, रिश्वास सिरप जो कि डॉक्टर रेड्डी के द्वारा बनाया हुआ एक प्रोडक्ट है और इसके अंदर में जो कंपोनेंट्स आपको मिलता है वो है क्लोरोफेनेरामाइन मालेट। तो दूसरा कंपोनेंट्स जो आपको इसके अंदर में मिलता है वो है लिवोडोप्रोपिजेन। तो ये दोनों कंपोनेंट्स आपको ये सिरप के अंदर में मिलता है। तो क्लोरोफेनेरामाइन मालेट के बारे में देखा जाए, आप जानते हैं ये एक प्रकार की एंटी एलर्जिक ड्रग है। तो इसकी वार के बारे में देखा जाए, ये हिस्टामाइन केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक करके ये अपना वार करता है। दूसरा जो कंपोनेंट्स इसमें रहा लिवोडोप्रोपिजेन, ये एक प्रकार की कफ सर्फेक्टेंट ड्रग है। तो बात करेंगे कौन सी ऐसी सिचुएशन है जिसमें आप ये सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सिरप में जो दो कंपोनेंट्स है, ये ज़्यादातर ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इसको छोड़ के इस सीजन में आप लोग देखे होंगे, इस सीजन में बहुत ज़्यादा ठंडी के मौसम चल रहा है, तो इसी में बुखार, ड्राई कफ की समस्या आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। रनी नोज हो या ब्लॉकी नोज हो, इस सारे समस्या आपको हो सकता है। उसके साथ साथ स्नीज भी, व्हिस्लिंग साउंड, ये सारे परेशानियां हमको रहता है। और पॉल्यूशन के वजह से ही हमको ये सारे प्रॉब्लम जरूर रहता है। तो इस सीजन के लिए ये एक बेस्ट कफ सिरप है जो कि आपको इन सारे कंडीशन में, और उसके साथ साथ अगर आपको इचिंग वगैरह हो रहा है, कफ होते हुए इचिंग की अगर कंडीशन हो या वाटरी आइज की कंडीशन अगर आपके पास है, तो आपको ये सिरप अच्छी तरह से आपके लिए वर्क कर सकता है। तो आपको अगर ये सारे समस्या है, ड्राई कफ से लेकर के अगर व्हिस्लिंग साउंड हो या स्नीज वगैरह आपको अगर हो रहा है, तो उस कंडीशन में आप ये सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बात करेंगे क्या इसका डोज रहेगा। डोज के बारे में देखा जाए, डोज आप दिन में 3 बार खाना खाने के बाद आप इसको ले सकते हैं और 10 ml करके आप ले सकते हैं। और इसमें आपको एक ध्यान रखने वाली बात है, इसके साइड इफेक्ट के बारे में मैं बाद में बोलूँगा, ध्यान जरूर बरतना है। अगर आप ये सिरप ले रहे हैं तो आपको भरपेट खाना खाना है और उसी के साथ पानी आपको अच्छी तरह से पीना है। क्योंकि अगर पानी और खाना आप सही से ढंग से ये सिरप को लेकर के खाएंगे तो आपको उसकी इफेक्ट थोड़ा कम होगा। तो आपके शरीर में जो साइड इफेक्ट के तौर पर ज़्यादा कुछ नहीं होगा आपको। तो साइड इफेक्ट के बारे में देखा जाए, साइड इफेक्ट में जनरली आपको इसमें स्लीपीनेस, डिजीनेस, ड्राउजीनेस और कभी कभी वोमिटिंग टाइप का भी हो सकता है और ड्राई माउथ की समस्या भी आपको हो सकता है। तो ये कुछ कॉमन साइड इफेक्ट आप लोग देख सकते हैं अगर आप रिश्वास सिरप इस्तेमाल करते हैं तो फ्रेंड्स, ये था रिश्वास सिरप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। उम्मीद है ये सिरप के बारे में जो मैंने इन्फॉर्मेशन दिया वो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव जरूर होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो आपके दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि उनकी भी काम में आए। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और प्रो लाइफ देखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।